Hello students, welcome to Easy Biology Tutorials. In the last class we were already discussing with the human health and diseases. Uske andar humne various microorganism diseases ke bare mein padha tha. Now we are going to start from the next topic, and that is the human immune system. So what is the human immune system? Let us first read about this and see. It is the system that gives immunity to the body by recognizing, responding, and remembering the foreign antigens. It plays a role in the allergic reaction, autoimmune diseases, and organ transplantation. It includes the lymphoid organs, the tissues, the cells, and the antibodies. Which tissues? The thymus and the bone marrow tissues. Of course, it also works with the allergy, the autoimmune diseases, and the organ transplantation cases. Also, in the cases of the blood transfusion, the antibody and antigen reaction is important, and all other reaction also take place with this thing. So now let us start with the human immune system. So first of all, we are going to talk about the lymphoid organs. What are the lymphoid organs? These are the organs where origin, maturation, and proliferation of lymphocytes occurs. Lymphoid organs are of two types. These are the primary lymphoid organs and the secondary lymphoid organs. These are the organs where the origin, maturation, and proliferation of the lymphocytes occur. First one is the primary lymphoid organs, and second one is the secondary lymphoid organs. यहीं पे जो हमारे cells हैं वो originate होते हैं, mature होते हैं, proliferate का मतलब divide होते हैं. Lymphocytes मतलब the white blood cells, the lymphatic cells that are present in the lymphatic system. So what are our primary lymphoid organs? The organs where lymphocytes are matured and differentiated to antigen-sensitive lymphocytes. These primary lymphoid organs are of two types. The first is the bone marrow and second is the thymus. Now, you would be imagining that what is the bone marrow? Bone marrow kya hota hai? Bone marrow is the cavity in between the bones that is found like that. See, this is the bone and this is the yellow marrow. And this is the red marrow. Hamari bones ke andar specific places ke andar specific positions ke andar marrows yani ki cavities present hain where the maturation of the lymphocytes, the origination, birth of the lymphocytes, and the division of the lymphocytes takes place. So, and next is the thymus. Thymus is a bilobed organ. It is present near the heart. It is comparatively, we can say, it is larger in the children. And smaller in the adult. Organ size of thymus decreases with time. Okay, so the lymphoid is the bilobed organ. It is having the right lobe and it is also having the left lobe. It is a bilobed organ. And it is of two types, the bone marrow, and it is responsible for the maturation of the T lymphocytes. Now let us talk about the bone marrow and the
thymus in detail. What is bone marrow? The site of formation of all the blood cells, including the B and the T lymphocytes. Students, so in the bone marrow, T lymphocytes ki formation bhi hoti hai and B lymphocytes ki formation bhi hoti hai. Bone marrow is the site of formation of both B lymphocytes as well as the T lymphocytes. Dono origin hote hain and form hote hain wahan pe. Originate hote hain and form hote hain wahan pe. Kahan pe? In the bone marrow. You can see this is the bone marrow, this is the bone marrow. And in this way, how the cells are proliferating inside the marrow. Next is the thymus. Thymus is a bilobed organ seen near the heart and beneath the breastbone. This is the breastbone and it is beneath the breastbone. It is large during the birth but gradually reduces in size and becomes very small in size during puberty. So, children mein ye bada hota hai, adult mein with time ye bahut zyada chota ho jata hai. Immature T lymphocytes from bone marrow are migrated to the thymus and are matured inside the thymus. ठीक है, तो बोन मैरो के अंदर बी लिम्फोसाइट्स एंड टी लिम्फोसाइट्स दोनों की फॉर्मेशन हो रही है. टी लिम्फोसाइट्स आर बीइंग फॉर्म्ड इन द आर बी सॉरी द लिम्फोसाइट्स आर बीइंग मैच्योर्ड इन द थाइमस एज वेल. So the question regarding this can be that why are the cells migrated to the thymus? So you can write the answer. The immature lymphocytes migrate thymus maturation. Okay. Next are the secondary lymphoid organs. The organs which mature lymphocytes migrate from the primary lymphocytes organ interact with antigen and then proliferate to become the effector cells. For example, the spleen and the lymph nodes. Ye organ wo organ hote hain jahan pe प्राइमरी लिम्फोसाइट में बोन मैरो एंड थाइमस के अंदर हमारे जो लिम्फोसाइट्स हैं वो क्या हो गए हैं, मैच्योर हो गए हैं, वो फॉर्म हो गए हैं. अब यहाँ पे ये फर्दर प्रोलाइफरेट होंगे एंड इफेक्टर सेल्स मतलब अपना इफेक्ट शो करना शुरू करेंगे. सो दीज आर द सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन. नाउ लेट अस सी व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द ईच ऑफ द सेकेंडरी लिम्फोसाइट ऑर्गन. सो द फर्स्ट इज द यहाँ पे फर्स्ट ऑर्गन था, फर्स्ट वॉज द स्प्लीन. यू नो दैट स्प्लीन इज प्रेजेंट नियर द इन द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, नियर द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट. एंड लिम्फ नोड्स आर द ऑर्गन्स जहां से लिम्फ हमारा लिम्फ है जो वो पास करता है. नेक्स्ट वी आर हैविंग the tonsils. These are the tonsils and the Peyer's patches, Peyer patches against in the case of small intestine. So how many primary and how many secondary organs, how many primary and secondary lymphoid organs are there? You have to tell that we are having the two primary lymphoid organs and four secondary lymphoid organs in our body. The two primary lymphoid organs are the thymus and the bone marrow, and the four secondary lymphoid organs are the spleen, lymph nodes, tonsils and Peyer's patches. Now let us move to the next topic, that is secondary lymphoid organ. Let us move to the spleen. Spleen is the first secondary lymphoid organ. We are having the spleen as the bean-shaped organ. It contains the lymphocytes and the phagocytes. We are having the WBCs. WBCs are of many kinds. In those WBCs, we are having the lymphocytes and the phagocytes. What is the function of the spleen?
The spleen warns out the RBCs and microorganisms from blood and reservoir of erythrocytes in the fetus. So it is also known as the, we can say that the graveyard of the फीटस आरबीसी. जब एक प्रेगनेंसी स्टेज के अंदर है तो उसके आरबीसी कहाँ पे डाई ऑफ करते हैं? इन द स्प्लीन. नेक्स्ट इज द लिम्फ नोड. लिम्फ नोड्स आर फाउंड इन द लिम्फैटिक सिस्टम्स. दे ट्रैप द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और अदर एंटीजेंस. Trapped antigens activate lymphocytes and cause the immune response. जो हमारे पास antigens trap हुए हैं, they activate the lymphocytes and then they cause the immune response against it. यहाँ पे आके क्या होता है? Microorganisms trap हो जाते हैं and in response the lymph nodes swell, inflammate या कुछ भी टाइप का वो रिएक्शन देते हैं जिससे हमारे जो एंटीबॉडीज हैं, जो हमारे फाइटर सेल्स हैं, सोल्जर सेल्स हैं, दे फर्दर गेट एक्टिवेटेड. नेक्स्ट इज द मॉल्ट. मॉल्ट इज द म्यूक्यूजल एसोसिएटेड लिम्फोइड टिश्यू. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द मॉल्ट? It is located with the lining of the respiratory, digestive and urinogenital tract. हमें पता है कि हमारे जो internal issues, internal tissues हैं, internal organs हैं, like digestive system, respiratory system, urinary system, all these system consist of a mucosal lining, है ना, in the inside. अंदर उसके क्या होती है? एक म्यूकोजल लाइनिंग होती है एंड इट कॉन्स्टिट्यूट्स द 50% ऑफ द लिम्फोइड टिश्यू. हमारे जो सारे लिम्फोइड टिश्यू में से 50% क्या है? मॉल्ट ही होता है. इसके अंदर सारे जो डाइजेस्टिव डाइजेशन रिलेटेड टिश्यूज हैं वो सारे पाए जाते हैं. सो नाउ यू हैव सीन द फंक्शन ऑफ द स्प्लीन, द लिम्फ नोड्स एंड द मॉल्ट. ओके, एंड इन दिस वे, इन द सेम वे, जो पेयर्स पैचेस हैं, टॉन्सिल्स हैं, किसी के अंदर टॉन्सिल्स स्वेल अप हो जाते हैं जब वायरल इन्फेक्शन होता है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, दैट इज ऑल्सो ड्यू टू द रिस्पॉन्स ऑफ द इनटू द रिस्पॉन्स ऑफ द एंटीजेंस. एंटीजेंस के रिस्पॉन्स में क्या हो जाती है? इन्फ्लेमेशन हो जाती है ऑर्गन्स के अंदर एंड दे एक्टिवेट द एंटीबॉडीज फर्दर. जो एंटीबॉडीज क्या करते हैं? उनको हेल्प करते हैं इन द फाइटिंग ऑफ द फाइटिंग अगेंस्ट दीज टिश्यूज. ओके, नाउ नेक्स्ट इज द इम्यूनिटी. अभी तक हमने क्या पढ़ा? इम्यून सिस्टम एंड द इम्यून ऑर्गन्स. इम्यून ऑर्गन्स के अंदर हमने पढ़ा द प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स एंड द सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स. लिम्फॉइड ऑर्गन्स वो ऑर्गन्स होती हैं जो क्या करते हैं? हमारे लिम्फोसाइट्स को बनाते हैं. सो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स के अंदर बोन मैरो एंड थाइमस एंड सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स के अंदर स्प्लीन, लिम्फ नोड्स, पेयर पैचेस, मॉल्ट एंड अदर टिश्यूज को हमने देखा. नाउ व्हाट इज इम्यूनिटी एंड व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इम्यूनिटी? इम्यूनिटी इज द एबिलिटी ऑफ द इम्यून सिस्टम. इम्यून सिस्टम हमने पढ़ लिया. इम्यून सिस्टम कंसिस्ट ऑफ द लिम्फोइड ऑर्गन्स. लिम्फोइड ऑर्गन्स के अंदर लिम्फोसाइट्स हैं, WBCs हैं, दैट हेल्पिंग हेल्प इन द इम्यूनिटी. ठीक है, तो व्हाट इज द इम्यूनिटी? इम्यूनिटी इज द एबिलिटी ऑफ द इम्यून सिस्टम टू फाइट द डिसीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स. There are two types of immunity, the innate immunity and the acquired immunity. The innate immunity is known as inborn immunity and the acquired immunity is the adaptive immunity. Jo immunity kisi ne acquire ki hai bahar se, that is the acquired immunity. And jo immunity kisi ke paas pehle se present hai, that immunity is the innate immunity. Now what is innate immunity? In का मतलब है inside, innate का मतलब है birth. Inside, innate, birth. Immunity that is present in the organism during birth is known as the innate immunity. It is the non-specific defense present at the time of the birth. It provides barriers to the entry of the foreign agents into a body. And these barriers are of four types: the physical barriers, the psychological barriers, the cellular barriers, and the cytokine barriers.
सो द फिजिकल बैरियर्स आर द स्किन. तो हमारे पास सबसे पहले आपने देखना है कि एक जब ह्यूमन बीइंग बॉर्न होता है स्टूडेंट्स, उसके अंदर स्किन प्रेजेंट है. सो दिस इज द फिजिकल बैरियर. उसके अंदर सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं जो कि क्या करते हैं, एज फिजियोलॉजिकल बैरियर की तरह एक्ट करते हैं. उनके पास सारे सेल्स प्रेजेंट हैं, इम्यून सिस्टम के जो सेल्स होते हैं, तो दे आर एक्टिंग एज द सेलुलर बैरियर्स. उनके पास सारे एंटीबॉडीज एंड एंटीजेंस एंड अदर एंजाइम्स प्रेजेंट हैं, दे आर नोन एज द साइटोकाइन बैरियर्स. तो ये चार चीजें हैं जो एक ह्यूमन बींग के अंदर तब प्रेजेंट होती है जब वो बर्थ लेता है. सो लेट अस टॉक अबाउट द फिजिकल बैरियर्स इन फर्स्ट. द फिजिकल बैरियर्स आर द स्किन एंड द म्यूकस कोटिंग. द स्किन प्रिवेंट्स द एंट्री ऑफ द फॉरेन बॉडीज. जो हमारी स्किन है दैट इज एक्टिंग एज अ डोर फॉर द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म दरवाजा पार करके हमारे अंदर नहीं घुस सकता. क्यों? क्योंकि हमारे ऊपर क्या लगी हुई है, स्किन लगी हुई है. स्किन इज प्रोटेक्टिंग अस फ्रॉम द वेरियस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. देन इज द म्यूकस कोटिंग दैट इज प्रेजेंट. अगर हमारी स्किन के ऊपर, हमारे बॉडी के ऊपर कोई भी ओपनिंग है, जिसकी माउथ है, नोज है, या फिर यूरिनरी एंड डाइजेस्टिव ओपनिंग्स हैं, ईयर की ओपनिंग है, तो इन ओपनिंग्स के ऊपर कुछ ना कुछ प्रोटेक्टिव लेयर, कुछ ना कुछ कोटिंग लगी हुई है, जिससे क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को अंदर आने से बचाया जा सकता है. जैसे कि नोज के अंदर म्यूकस है, यूरिनोजेनिटल ट्रैक के अंदर म्यूकस है, दैट इज ट्रैपिंग द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड इट इज नॉट लेटिंग द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स टू गो इनसाइड द बॉडी. ओके, सो दीज आर द फिजिकल बैरियर्स जो क्या कर रहे हैं, फिजिकली रोक रहे हैं किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हमारे अंदर घुसने से. देन आर द फिजियोलॉजिकल बैरियर्स. अगर कोई बैक्टीरिया माइक्रोब हमारे खाने से अंदर घुस भी जाते हैं हमारी बॉडी के, सो हमारे स्टमक के अंदर जो गैस्ट्रिक एसिड है वो क्या कर देता है, उसको मार देता है. जो हमारे मुंह के अंदर सलाइवा है वो बहुत सारे बैक्टीरिया को मार देता है. एंड जो हमारे टीयर्स हैं, the tears are the secretions of the eye glands. ये भी बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मार देते हैं जो हमारी स्किन के ऊपर या आईज के ऊपर प्रेजेंट होते हैं. तो इसीलिए जब भी कभी हमारी आईज के अंदर कुछ घुस जाता है तो हमें इरिटेशन होती है एंड टीयर्स स्टार्ट कमिंग आउट. ठीक है, नेक्स्ट आर द सेलुलर बैरियर्स. फैगोसाइट्स लाइक WBCs, एग्जाम्पल न्यूट्रोफिल्स और पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स, मोनोसाइट्स, नेचुरल किलर लिम्फोसाइट्स एंड मैक्रोफेजेस. तो यू हैव टू रिमेम्बर दीज सेल्स. सेल्स के नाम आपको याद करने पड़ेंगे. द सेल्स आर द न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स का दूसरा नाम है PMNLs, ठीक है, मोनोसाइट्स, एनके सेल्स, नेचुरल किलर सेल एंड फैगोसाइट्स. ये सेल्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, ये सेल्स सोल्जर सेल्स होते हैं जो किसी भी ऑर्गेनिज्म को पकड़ के, किसी भी फॉरेन ऑर्गेनिज्म को, फॉरेन चीज को पकड़ के मार देते हैं. तो ये हमारे सेलुलर बैरियर्स होते हैं एंड ये भी हर एक स्टूडेंट, हर एक चाइल्ड के अंदर जब वो बॉर्न होता है तब उसमें प्रेजेंट होते हैं. देन आर द नेक्स्ट आर द साइटोकाइन बैरियर्स. साइटोकाइन क्या होता है स्टूडेंट्स, वायरस इन्फेक्टेड सेल्स सीक्रेट अ साइटोकाइन प्रोटीन कॉल्ड द इंटरफेरोन. इट प्रोटेक्ट्स द नॉन इन्फेक्टेड सेल्स फ्रॉम द फर्दर वायरल इन्फेक्शन. स्टूडेंट हमें पता है कि वायरस कैसे काम करते हैं. वायरस हमारी सेल की मशीनरी को ओ कर लेते हैं, ठीक है, हमारी सेल की मशीनरी को इन्वेड कर लेते हैं. हमारी सेलुलर मशीनरी को इन्वेड करने के बाद वो हमारे बाकी सेल्स के अंदर इन्फेक्शन कॉज करते हैं. तो अगर वायरल इन्फेक्शन बहुत ज्यादा कम है तो हमारे अंदर जब वायरस घुसता है तो जो इन्फेक्टेड सेल्स हैं वो साइटोकाइन्स सेक्रेट करते हैं जो कि बाकी सेल्स को वार्न कर देते हैं कि ये सेल में, मतलब हमारे अंदर इन्फेक्शन है. सपोज करो आई एम हैविंग अ वायरल इन्फेक्शन, यू कैन कंसिडर मी दैट आई एम कोरोना पॉजिटिव. मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ तो मैं बाकी लोगों को बता दूंगी कि मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ ताकि बाकी लोग मुझसे बच सकें, खुद को बचा सकें. तो दैट इज द सेम केस ऑफ इंटरफेरॉन. जो साइटोकाइन बैरियर्स हैं, कोई वायरस इन्फेक्टेड सेल है वो फिजियोलॉजिकली ही, मतलब हमारे भगवान ने हमें बनाए इस तरीके से कि वायरस जब इन्फेक्शन कॉज कर लेता है, मतलब कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म हमारी सेलुलर मशीनरी को इन्वेड कर लेता है, जीत लेता है, तो फिर हम क्या करते हैं, साइटोकाइन बैरियर सेक्रेट करते हैं, इंटरफेरॉन सेक्रेट करते हैं जो बाकी सेल्स को वार्न कर देते हैं
हमसे बचो, हमारे अंदर इन्फेक्शन है, हमसे दूर हो जाओ, या फिर हम खुद को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। इंटरफेरॉन जो सेल्स होते हैं वो खुद को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट इज द एक्वायर्ड इम्यूनिटी। स्टूडेंट्स, एक्वायर्ड इम्यूनिटी इज द इम्यूनिटी जो हमें मिलती है बाद में आफ्टर बर्थ, वो हमारे अंदर बर्थ से नहीं प्रेजेंट होती। इट इज पैथोजन स्पेसिफिक इम्यूनिटी डिवेलप ड्यूरिंग लाइफ टाइम। तो इफ विद हमारी मतलब कि हमारी जिंदगी में हम कितनी बार बीमार पड़ते हैं, कितनी इन्फेक्शन हमें होती हैं, उन इन्फेक्शन से हमारे पास क्या आती है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी आती है। मतलब कि दैट इज पैथोजन स्पेसिफिक। सपोज मुझे एक बार टाइफाइड हो गया, तो मैंने टाइफाइड के अगेंस्ट मेडिसिन ले ली, मेरे अंदर एंटीबॉडीज बन गई उसके अगेंस्ट, मेरी बॉडी को पता है कि टाइफाइड को कैसे रिकवर करना है। सो दैट इज अ पैथोजन स्पेसिफिक इम्यूनिटी। मुझे एक बार चिकन पॉक्स हो गया, तो मुझे दोबारा से चिकन पॉक्स नहीं हो सकता, क्योंकि मेरे अंदर एंटीबॉडीज बन चुकी हैं। इट इज कैरेक्टराइज बाय मेमरी। मेमरी क्योंकि मेरे सेल्स के अंदर मेमरी है, उनको वो क्या करते हैं, वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को पहचानते हैं कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने पहले हमें नुकसान किया था, तो वो उनको पहचानते हैं। फर्स्ट एनकाउंटर बहुत ज्यादा स्लो रिस्पॉन्स करता है, फर्स्ट एनकाउंटर में माइक्रो ऑर्गेनिज्म जीत जाता है, लेकिन सेकेंड एनकाउंटर में हर हाल में हम ही जीतते हैं। एंड सेकेंड एनकाउंटर में जो डिसीज होती है दैट इज वेरी वेरी हाई, जो फर्स्ट एनकाउंटर में डिसीज बहुत ज्यादा हाई हो जाती है, क्योंकि हमारा इम्यून रिस्पॉन्स इज वेरी लो। ऑन द अदर हैंड सेकेंड इम्यूनिटी के अंदर हमारा इम्यून सिस्टम काफी ज्यादा हाई इंटेंसिटी से रिस्पॉन्ड करता है। सो ये आपको एनिमेटेड एनिमेशन के थ्रू भी समझाया गया है। दिस इज अ बी सेल। बी सेल को पता है कि ये गंदा बैक्टीरिया है, उसके अगेंस्ट उसने पहले से एंटीबॉडीज बना रखे हैं। एंड दिस इज द मेमरी सेल। मेमरी सेल क्या करेंगे, उसको खत्म करेंगे। तो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स था वो बहुत ज्यादा कम था, क्योंकि हमारे सेल्स माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को पहचान रहे थे, लेकिन सेकेंडरी इम्यून सिस्टम क्या होगा, बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगा। प्राइमरी एंड द सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्सेज आर कैरिड आउट विद द बी सेल्स एंड द टी सेल्स। तो स्टूडेंट्स, पहले हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़े थे न्यूट्रोफिल्स, ठीक है, PMNLs भी बोलते थे जिसको हम पॉली न्यूक्लियर लिम्फोसाइट्स, एंड उसके बाद मैक्रोफेजेस, फेगोसाइट्स, नेचुरल किलर सेल्स, ये हमने पढ़े थे। अब हमारे पास आगे बी सेल एंड द टी सेल। बी सेल क्या करते हैं स्टूडेंट्स, ये प्रोड्यूस करते हैं एंटीबॉडीज, एंड टी लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, हेल्पर होते हैं। टी लिम्फोसाइट्स के अंदर दो टाइप्स के सेल्स होते हैं, हेल्पर टी सेल्स एंड द मेमोरी टी सेल्स। ये हेल्प करते हैं एक तो बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडीज बनाने में, दूसरा ये मेमोरी करते हैं, ये याद रखते हैं। सपोज कोई एक बॉस है, बॉस ने अपना पर्सनल असिस्टेंट रखा हुआ है, पर्सनल असिस्टेंट क्या करता है, एक तो उसकी हेल्प करता है, दूसरा उसको सब कुछ याद रहता है कि मेरे बॉस ने क्या क्या काम करना है। नेक्स्ट इज द एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एंड एंटीबॉडी हैज फोर पॉलीपेप्टाइड चेन्स, दैट इज टू लाइट चेन्स एंड द टू हैवी चेन्स। हमने एंटीबॉडीज के बारे में सुना कि बी लिम्फोसाइट्स क्या बनाते हैं, एंटीबॉडीज बनाते हैं। एंटीबॉडीज का क्या स्ट्रक्चर होता है, ये स्ट्रक्चर होता है, इसके अंदर दो हैवी चेन्स होती हैं एंड दो लाइट चेन्स होती हैं। यू कैन सी हियर, दिस इज द हैवी चेन, एंड ये जो साइड में लग रही है दिस इज द लाइट चेन। तो फॉर्मूला ऑफ एंटीबॉडी क्या होता है, H2L2। आपको क्वेश्चन आ सकता है दैट व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ एंटीबॉडी, यू हैव टू राइट H2L2 इज द फॉर्मूला ऑफ एंटीबॉडी। एंड व्हिच व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटीबॉडीज, IgA, IgG, IgM, IgE एंड D, AgM, E एंड D, ठीक है, ये आपको याद रखना है। या फिर आप ऐसे भी याद रख सकते हो अल्फाबेटिकली, ADEGM। नेक्स्ट, ह्यूमरल और एंटीबॉडी मीडिएटेड रिस्पॉन्स। हमारे अंदर दो टाइप के रिस्पॉन्स होते हैं। अब हमने क्या कर लिया स्टूडेंट्स, हमने पढ़ लिया कि हमारे अंदर इम्यून सिस्टम क्या होता है, देन हमने पढ़ लिया कि हमारे अंदर इम्यून सेल्स कौन कौन से हैं। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, वी आर रीडिंग अबाउट द टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यून रिस्पॉन्सेज। जो रिस्पॉन्स ब्लड देता है उसको हम बोलते हैं ह्यूमरल रिस्पॉन्स या एंटीबॉडी मीडिएटेड रिस्पॉन्स, क्योंकि हमारे ब्लड के अंदर एंटीबॉडीज प्रेजेंट है। एंड सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स आर द ब्लड सेल्स, WBCs। WBCs जो रिस्पॉन्स देती है दैट इज द सेलुलर मीडिएटेड, सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स। Humoral or the antibody mediated response is the
इज मीडिएटेड बाय एंटीबॉडीज. इसमें कौन काम करता है? एंटीबॉडीज काम करता है, एंड एंटीबॉडीज ब्लड प्लाज्मा के अंदर मिलते हैं, इसीलिए इसको ह्यूमरल रिस्पॉन्स बोलते हैं. क्योंकि हमने पढ़ा था ह्यूमर क्या होता है, ह्यूमर होता है फ्लूइड. ऑल द फ्लूइड्स ऑफ अवर बॉडी आर ह्यूमर. ऑल द फ्लूइड्स ऑफ अवर बॉडी आर ह्यूमर. As antibodies are found in the humor, and constitute the humoral immunity. तो ह्यूमरल इम्यूनिटी कौन सी होती है? एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी. एंटीबॉडीज हमें कहाँ पे मिलते हैं? ब्लड के अंदर, इसलिए इसको इम्यूरल ह्यूमरल इम्यूनिटी बोलते हैं. नेक्स्ट इज द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी. सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के अंदर इट इज द इम्यून रिस्पॉन्स दैट इज मीडिएटेड बाय द टी सेल्स. द बॉडी कैन डिफरेंशिएट बिटवीन द सेल एंड द नॉन सेल्फ एंड द सीएमआई कॉजेस द ग्राफ्ट रिजेक्शन. ग्राफ्ट क्या होता है? ग्राफ्ट इज अ ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन, उसको हम ग्राफ्ट बोलते हैं. सो ग्राफ्ट की रिजेक्शन के लिए कौन से सेल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं? दीज आर द टी लिम्फोसाइट्स. टी लिम्फोसाइट्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ग्राफ्ट रिजेक्शन, क्योंकि उनको पता चल जाता है कि ये जो सेल्स हैं दीज आर नॉट ऑफ अवर बॉडी. तो इसीलिए वो क्या कर देते हैं? रिजेक्ट कर देते हैं. एंड ये किसकी वजह से होता है? टी सेल्स की वजह से. ठीक है. नेक्स्ट, टिश्यू मैचिंग एंड ब्लड ग्रुप मैचिंग आर एसेंशियल बिफोर अंडरटेकिंग एनी ग्राफ्ट और ट्रांसप्लांट. आफ्टर दिस द पेशेंट हैज टू टेक द इम्यूनो सप्रेसेंट ऑल ऑफ हिज लाइफ, जिसकी वजह से उसकी इम्यूनिटी क्या हो जाती है? बहुत ज्यादा कम हो जाती है. ब्लड ग्रुप के बारे में तो आपको पता ही है दैट ओ ब्लड ग्रुप वाला किसी को भी ब्लड दे सकता है, किसी से भी ब्लड ले नहीं सकता है. ए ब्लड ग्रुप वाला सिर्फ ए ब्लड ग्रुप वाले से ब्लड ले सकता है, बी और ए बी से, ए और ओ से ब्लड ग्रुप ब्लड ले सकता है, बी और ए बी से नहीं ले सकता. बी ब्लड ग्रुप वाला ओ से ले सकता है एंड बी से ले सकता है, ए और ए बी से नहीं ले सकता. ए बी है जो वो किसी से भी ब्लड ले सकता है लेकिन किसी को भी दे नहीं सकता. नेक्स्ट इज द टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी. इम्यूनिटी एंड द पैसिव इम्यूनिटी. एक्टिव इज नेचुरल एंड आर्टिफिशियल. एक्टिव इम्यूनिटी हम नेचुरली भी दे सकते हैं, आर्टिफिशियली भी दे सकते हैं. पैसिव भी जो है हम आर्टिफिशियली दे सकते हैं, नेचुरली दे सकते हैं. सो नेचुरल इज बाय इन्फेक्शन. मुझे एक बार इन्फेक्शन हो गई, मेरे अंदर एंटीबॉडीज बन गई, तो मेरे अंदर नेचुरली वो आ गई. ठीक है. आर्टिफिशियल इज कि जैसे कोई बच्चा पैदा होता है तो हम उसको चिकन पॉक्स के, टेटनस के एंड और बहुत सारे इंजेक्शन लगाते हैं ताकि इन फ्यूचर उसको रियल में कभी इन्फेक्शन हो तो वो उससे इन्फेक्टेड ही ना हो, हमने आर्टिफिशियल इम्यूनिटी दे दी. नेक्स्ट इज पैसिव इम्यूनिटी, जो है वो मदर से मिलती है एंड आर्टिफिशियली भी हम एंटीबॉडीज क्या कर सकते हैं? इम्प्लांट करवा सकते हैं अपने अंदर. लेट अस रीड अबाउट द एक्टिव इम्यूनिटी फर्स्ट. It is the immunity in which the antibodies are produced in the host when the host is exposed to the antigen. It is a slow process and it is produced by two ways. Active immunity is a slow process. क्योंकि ये क्या हो रही है, इसमें हम antigens बना रहे हैं, हमारी body antigens बना रही है. हमारी body जब naturally कोई काम करती है तो slow करती है. हमने चाहे naturally मतलब एंटीजेंस दिए हैं चाहे आर्टिफिशियली दिए हैं, हमारी बॉडी को टाइम लगेगा एंटीबॉडीज बनाने में. ऐसा कुछ भी नहीं होगा कि हमने आज इंजेक्शन दिया और कल तक एंटीबॉडीज बन जाएंगे. नहीं, इट इज अ स्लो प्रोसेस. इट विल टेक टाइम. इट मे टेक इयर्स और मंथ्स डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ डिसीज, किस डिसीज के अगेंस्ट हमने इम्यूनिटी प्रोवाइड की है. आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी, इट इज डिवेल्प बाय इंजेक्टिंग द माइक्रोब्स डेलिब्रेटली ड्यूरिंग इम्यूनाइजेशन. तो इम्यूनाइजेशन क्या होता है? Immunization is the technique in which we are giving the antigens by vaccination. And vaccination क्या कर रही है? Further हमारे अंदर एक immune response generate करवा रही है, जिससे हमारे अंदर antibodies बन जाएंगे. Acquired immunity के अंदर passive immunity. Next topic. Here the ready-made antibodies are directly given to the body. अब सपोज करो मुझे कोरोना वायरस नहीं हुआ है तो किसी को कोरोना वायरस हुआ था, उसके अंदर एंटीबॉडीज थी, तो वो एंटीबॉडीज ट्रांसफर करके मैंने अपनी बॉडी में ले ली. ठीक है. सो दैट इज अ काइंड ऑफ पैसिव इम्यूनिटी कि मैंने डायरेक्टली क्या कर ली, एंटीबॉडी ही ले ली. तो नेचुरली जब एक बच्चा जब अपनी माँ का दूध पीता है तो उसमें बहुत सारे उसको एंटीबॉडीज मिल जाते हैं. हमने पढ़ा है कि जो हमारी एंटीबॉडीज हैं
जिसकी जिसका फॉर्मूला होता है H2NL2, वो हमें हमारे मदर से मिलती है, IgA, सॉरी IgA, IgD, IgE, IgG एंड IgM. इस केस में IG की फुल फॉर्म क्या होती है? इम्यूनो ग्लोबिन्स. IG की फुल फॉर्म होती है इम्यूनो ग्लोबिन्स. ये हमें कहाँ पे मिलते हैं, कहाँ से मिलते हैं? ये हमें हमारी मदर से मिलते हैं. नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी इज फ्रॉम प्लेसेंटा टू फीटस एंड एंटीबॉडीज IgA इन द कोलोस्ट्रम. कोलोस्ट्रम इज द फर्स्ट मिल्क ऑफ द मदर आफ्टर द बर्थ ऑफ द बेबी. ये मैं लिख देती हूँ, फ्रॉम टू इन्फेंट्स. तो जो बाकी जो IgG है वो हमें मदर से मिल जाती है थ्रू द प्लेसेंटा, एंड IgA इज फ्रॉम द कोलोस्ट्रम. व्हाट इज कोलोस्ट्रम? फर्स्ट मिल्क ऑफ मदर आफ्टर द बर्थ ऑफ द चाइल्ड. पैसिव इम्यूनिटी हम दे सकते हैं एंटी टेटनस सीरम जैसे, है ना, तो किसी भी तरीके से एंटीबॉडीज हम दे सकते हैं. दैट इज द आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी. नेक्स्ट इज इम्यूनाइजेशन. इम्यूनाइजेशन, दिस इज बेस्ड ऑन द मेमोरी ऑफ द इम्यून सिस्टम. इट इज अगेन ऑफ टू टाइप्स, द एक्टिव इम्यूनाइजेशन एंड द पैसिव इम्यूनाइजेशन. तो एक्टिव एंड पैसिव का क्या केस होता है, लेट अस सी. एक्टिव इम्यूनाइजेशन इज वैक्सीनेशन. इन दिस अ प्रेपरेशन ऑफ वैक्सीन दैट इज एंटीजेनिक प्रोटीन्स ऑफ पैथोजेंस और इनएक्टिवेटेड पैथोजेंस. द पैथोजेंस दैट आर गिवन इन द वैक्सीनेशन आर इनएक्टिवेटेड और एंटीजेनिक. Is introduced into the body, it results in the development of the antibodies, and during actual infection, the antibodies are neutralized against antigens. So you can see that how this vaccination is occurring. The vaccines also generate a memory B cells and T cells. They recognize the pathogen quickly when there is a natural infection. For example, the polio vaccine, hepatitis B vaccine, DPT vaccine, vaccines are produced during using the DNA recombinant technologies, जो हम biotechnology वाले chapter के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है? Next are passive immunization. It is a direct injection of preformed antibodies or antitoxin. तो immunization के अंदर, passive immunization के अंदर हम क्या कर रहे हैं? We are injecting the antigens. एंड पैसिव के अंदर वी आर इंजेक्टिंग द एंटीबॉडीज. एक्टिव के अंदर वी आर ए फॉर एक्टिव, ए फॉर एंटीजेंस एंड पी फॉर पैसिव, पी फॉर ए फॉर एंटीबॉडीज. वी आर इंजेक्टिंग द एंटीबॉडीज इन द पैसिव इम्यूनाइजेशन. इट इज रिक्वायर्ड फॉर द क्विक इम्यून रिस्पॉन्स, फॉर एग्जाम्पल अगेंस्ट टेटनस, स्नेक विनोम एक्सेट्रा. देन वॉट इज एलर्जी? It is the exaggerated response of immune system to some antigens. तो students, हमारी body जो होती है different type की बनी होती है. किसी को dust से allergy, किसी को pollen grain से allergy, किसी को किसी perfume से allergy, किसी chemical से allergy. तो उससे क्या होता है, allergens वो substances होते हैं जो allergy cause कर रहे हैं. For example, mites, pollens, animal dander, fur, etc. Antibodies are produced against the allergens and they are of IgE types. So which antigens are responsible for allergic reactions? They are the IgE type. IgE is binding on the mast cells to release the chemicals like histamine and serotonin, and these are resulting in the allergic reaction. So basically, hota kya hai? There is one allergen. Allergen aaya. हमारे मास्ट सेल्स ने क्या किया, IgE प्रोड्यूस हुआ, दैट इज बाइंडेड टू द मास्ट सेल्स. मास्ट सेल्स आर द सेल्स ऑफ द इम्यून सिस्टम. मास्ट सेल्स आर फर्दर सिक्रेटिंग सेरोटोनिन एंड हिस्टामिन, जिससे हमें क्या हो रही है, स्नीजेस, रैशेस एक्सेट्रा. स्नीजेस, रैशेस, एंटीबॉडीज. Oh, sorry. Antihistamines.
can be taken to prevent the allergic reactions. Okay. Symptoms of allergy are sneezing, watery eyes, running nose, difficulty in breathing, wheezing, skin rashes. How can we determine the cause of allergy? The patient is exposed to by injection of very small possible allergens and the reactions are studied. जैसे किसी को gluten allergy है, उसको हमने gluten दे दिया और देखा कि gluten के response में कितने ज्यादा histamine हमारी body में produce हुए, तो उसके according हमें पता चल जाता है कि कौन सा allergen हमारे अंदर allergic reactions cause कर रहे हैं. The treatment of allergy are antihistamine, adrenaline and steroids. Asthma is a respiratory disease due to allergy. Modern day lifestyle resulting in lower of immunity and more sensitivity to allergens. Many children in metro cities suffer from allergies and asthma due to sensitivity to the environment. So we should live in a clean environment and pure environment and try to strengthen our immune system. Next is autoimmunity. In higher vertebrates like human beings, cows, buffaloes, etc., memory-based acquired immunity evolved based on the ability to differentiate between foreign organisms from self cells. हमारे अंदर immunity है, पर कई बार ये immune cells जो हैं वो confused हो जाते हैं कि कौन से cells हमारे खुद के cells हैं और कौन से cells बाहर के cells हैं. So sometimes due to genetic disorders and unknown reasons, the body attack the self cell. ये body के जो immune system है वो खुद के cells को ही attack कर रहे हैं and इससे हमें autoimmune diseases हो रही हैं. एक autoimmune disease है arthritis, in which the bones are being dislocated and bones खुद को, this is the normal bone and this is the bone in the arthritis. इसके अंदर क्या होता है कि जो body के cells हैं वो खुद के bone cells को ही मार रहे हैं. Okay, students, so that was all about today's topic. Thank you and have a nice day.